हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आपका आज के इस न्यू वीडियो में। गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके मोबाइल में वॉइस नहीं आ रहा, साउंड नहीं आ रहा, तो आप लोग कैसे उसको ठीक कर सकते हो। आपके पास चाहे मोटो का फ़ोन हो, चाहे रेडमी का फ़ोन हो, ओप्पो, वीवो, कोई भी फ़ोन हो, सारे मोबाइल में जो मैं आपको तरीका बताऊंगा सब में सेम तरीका होगा और सेम प्रोसेस को फॉलो करके आप लोग जो है अपने साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकती हो। और आज की इस वीडियो को अगर गाइस आपने देख लिया तो 100% आपका जो प्रॉब्लम होता है वो सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए गाइस, आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके मोबाइल में वॉल्यूम अप का बटन एक होता है, आपको इसको ऊपर वाली बटन को प्रेस करना है। जैसे आप लोग प्रेस करोगे तो यहाँ पर देखिए मेरे में वॉल्यूम ऑफ था, कोई दिक्कत नहीं, आपको इस पर दबा के रखना। फिर आपको 3 डॉट यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर देखिए ये 3 डॉट, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप लोग 3 डॉट पर क्लिक करोगे तो साइलेंट को पहले आपको हटा देना है और यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा डीएनडी का। तो आपको क्या करना है, डीएनडी वाला जो ऑप्शन होता है इसको अगर ऑन है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। जैसे आप लोग ऑफ कर दोगे, यहाँ पर देखिए अगर मैं इसको ऑन करता हूं तो यहाँ पर जो साउंड होता है बंद हो जाता है और इसको आपको ऑफ कर देना। अगर ये प्रॉब्लम है तो आपका सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, जो मैं आपको 2 तरीके बताऊंगा। पहला तरीका होगा, सेकेंड स्टेप जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे से वीडियो को देखिएगा। अब यहाँ पर आपको सेटिंग का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको सेटिंग वाले पर क्लिक करना है। गाइस, आप लोग जैसे सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन तो बहुत सारा मिल जाता है, लेकिन आपके पास हो सकता है ओप्पो का फ़ोन हो सकता है वीवो का हो सकता है आपके पास रेडमी का हो, सैमसंग का हो, कोई भी फ़ोन हो सकता है। तो जो मैं प्रोसेस बताऊंगा सब में सेम होगा। सिंपल सा आपको यहाँ पर सर्च बार पर आना है और यहाँ पर आपको सिंपल सा साउंड सर्च करना है। जब आप लोग यहाँ पर साउंड सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको ऊपर में ही ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए मैंने साउंड लिख के सर्च किया, भी आ जाएगा ऑप्शन। ऊपर में ही यहाँ पर सेटिंग में आपका साउंड का ऑप्शन आ जाएगा, साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो आपको क्या करना है, साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। गाइस, आप लोग जैसे इस पर क्लिक कर दोगे तो डीएनडी का यहाँ पर भी ऑप्शन मिल जाएगा, साइलेंट डीएनडी का ऑप्शन। तो आपको साइलेंट डीएनडी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहां से भी एक बार आपको चेक कर लेना है कि ये ऑफ है या फिर नहीं। अगर ऑन है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद गाइस यहां से आपको बैक आना है और बैक आने के बाद यहां पर देखिए अगर आपका जो म्यूजिक गेम मीडिया होता है इसको अगर 50% है 100 कर देना है। ये सब आपको 100 कर देना है। अलार्म वॉल्यूम हो गया, कॉल रिमाइंडर, नोटिफिकेशन, ये सब आपको 100 कर देना, पूरा कर देना है। और उसके बाद 3 सेटिंग को आपको अच्छे से देखना है। पहला तो है वाइब्रेट फॉर कॉल्स, अगर ये आपका ऑन है तो इसको ऑफ कर देना है। फिर वाइब्रेट साइलेंट मोड जो है अगर ऑन है तो इसको ऑफ कर देना है। और फिर यहाँ पर वाइब्रेट ऑन टैब जो यहाँ पर मीडियम है इस पर आपको क्लिक करना है और इसको यहाँ पर ऑफ है तो ऑफ इस प्रकार से है तो आपको मीडियम पर क्लिक कर देना है। फिर आपको नीचे आना है और यहाँ पर के एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। जो आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो सारी एडिशनल सेटिंग को जो है ऑन कर देना। मेरे में ये वाला ऑफ है टैब साउंड, तो आपको इसको भी ऑन कर देना है। सारी सेटिंग को अच्छे से देख लीजिए, एडिशनल सेटिंग लिखा हुआ है, अगर आपके में ऑप्शन नहीं आ रहा सर्च बार में टाइप करिएगा, आ जाएगा। आपको सबको जो है ऑन कर देना है। और ऑन करने के बाद यहाँ से आपको बैक आना। ये तो साउंड इफेक्ट तो ऐसे ही होता है, इसमें कोई भी आपको दिक्कत नहीं, कोई भी छेड़खानी नहीं करना है, बस आपको इतना सेटिंग करना है। गाइस, आप लोग जैसे इतना सेटिंग कर लोगे उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना, सब कुछ कर देना है और अपने मोबाइल की पावर बटन को प्रेस करके रखना है और यहाँ पर अपने मोबाइल को जो है सिंपल सा पावर ऑफ कर देना है। इस पर यहाँ पर प्रेस करना है और टैब टू पावर ऑफ पर क्लिक करना और अपने मोबाइल को पावर ऑफ कर देना है। आप लोग जैसे ही पावर ऑफ कर दोगे उसके बाद 1-2 मिनट वेट करना। उसके बाद आपको जो है अपने मोबाइल को फिर से जो है ओपन कर लेना है। आपका मोबाइल जो होता है प्रॉपर रूप से अच्छे से आपका वर्किंग करने लगेगा। और अगर आपके मोबाइल में अब भी वॉइस नहीं आता है तो आपका जो मोबाइल में है कोई भी सेटिंग से कोई दिक्कत नहीं है। आपको सिंपल सा जाना है मोबाइल शॉप पर और अपने मोबाइल को एक बार चेक करवा लेना है कि आपके मोबाइल में तो कोई दिक्कत नहीं है, आपके मोबाइल में स्पीकर में कोई दिक्कत तो नहीं है, या आपके मोबाइल में आपका वायर हो सकता है स्पीकर का टूटा हुआ हो। तो ये सब आपको चेक करवाना लेना है। आपका 100% जो मोबाइल होता है साउंड होता है वो सही हो जाएगा। गाइस, अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।